चिप्स। ए केंजो, क्या कर रहे तुम? डुगू को परेशान कर रहा है। हाँ बेटा, परेशान कर रहा है। पिटी लगाएंगे अभी केंजो को। केंजो, गंदा बात। नहीं, कुछ नहीं करेगा। तुम खाओ। और चिप्स, तुम्हारा चिप्स लो। ओहो, डुगू का चिप्स। केंजो चिप्स खाएगा? डुगू का चिप्स। ओए केंजो मेंजो, केंजो। केंजो का पूरा फोकस चिप्स पे। चिप्स खाएगा। हाँ। ऐसा नहीं है बाकी। मैं तुम्हारा दुख समझ सकता हूँ, लेकिन तुम अपनी दुख को अपनी आइडेंटिटी मत बनने दो। केंजो बिस्किट खाएगा? बिस्किट बाकी तुम ना केंजो। बहुत नैरो लेंस से देख रही हो। और ओए तुम्हारी पर्सनालिटी ओए, इस चीज से आई दिखा रही लव है कि तुम मान नहीं पाती। बिस्किट खाएगा? तुम बिस्किट खाएगा? इस बिस्किट चीज के बारे में सोचना बंद कर दो प्लीज।